देखो भाई मैंने निपटा लिया मेरा काम और मैं मम्मी को लेकर पहुंच गया बस स्टैंड की तरफ। और अब बस स्टैंड आने का कारण क्या है चलो बताता हूँ। तो देखो भाई मैं जा रहा हूँ अपने मामू के यहाँ पर, क्योंकि वहाँ पर अपने एक भाई की शादी है। अब हम जा तो मामू के साथ ही रहे थे और वो भी उनके ट्रक से, और हमारा सफर करीबन 6 से 7 घंटे का होने वाला है। तो उसी के चलते थकावट मिटाने का काम करेगी चाय। तो बस भाई फिर क्या था, अपन ने चाय के कप को मुक्ति और चल दिया अपनी मंजिल की तरफ। बस अपन ने 5 घंटे का सफर तय कर लिया था और अपनी मंजिल करीब ही थी। बस थोड़ी देर बाद अपन मामू के शहर में एंटर हो जाते हैं जो है शामगढ़। और भाई यहाँ पर पहुंचते पहुंचते हमको करीबन 2 बज गए थे। अब थकावट के कारण हम सीधा जाके सो जाते हैं और नींद खुलती है करीबन 11 बजे। और नींद खुलते ही पहला काम था सबसे मिलना। और भाई इतने दिन बाद सबसे मिलके बहुत अच्छा लगा। अब भाई मैं तो यहाँ पर आया था लेकिन ये सब मुझे छोड़कर अपने अपने स्कूल की तरफ निकल जाते हैं। तो बोरियत का खात्मा करने के लिए अपन खेलते हैं लूडो, जिसमें मुझे चीटिंग करके बहुत गंदे तरीके से हरा जाता है।